हेलो दोस्तों, आज मेरे पास है मैटलेक वायरलेस कीबोर्ड जो कि चीप प्राइस में अच्छा क्वालिटी का एक स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड है। एंड इसे आप 649 रुपीज़ में अमेजोन एंड फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते हो। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप इसे चेकआउट कर सकते हो। इस वीडियो पर मैं इस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग, रिव्यू एंड टेस्ट करने वाला हूँ। तो वीडियो पर आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो पैकेट है काफ़ी अच्छा किया गया है। एंड यहाँ पर कुछ की स्पेसिफिकेशन भी मेंशन किया गया है, जैसा कि इजी एंड क्विक सेटअप, डिज़ाइन फॉर पीसी, विंडोज़, मैक एंड एंड्रॉयड, 2.4 गीगाहर्ट्ज टेक्नोलॉजी, ये सब। इसी के साथ पैकेट के लेफ्ट साइड में कॉन्टैक्ट डिटेल्स एंड राइट साइड में मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स दिया गया है। दोस्तों, अब मैं कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो साइड में सील दिया गया है। इसे मैं पहले काट लेता हूँ। पैकेट ओपन करते ही यहाँ पर एक ट्रेवल शूटिंग स्टेप कार्ड मिलता है। इन केस कीबोर्ड अगर डिवाइस से कनेक्ट नहीं होता है तो इसे पढ़ कर आप डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर एक वारंटी कार्ड दिया गया है। डिवाइस के साथ 1 ईयर का वारंटी भी मिलता है और यहाँ पर लिखा गया है कि वारंटी को आप कैसे क्लेम कर सकते हो। सभी को रखता हूँ साइड में एंड यहाँ पर जो मेन कीबोर्ड है उसे देख लेता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो कीबोर्ड को काफ़ी अच्छे से बेबल रबर से पैक किया गया है। बेबल रबर को मैं पहले जल्दी से हटा लेता हूँ। बेबल रबर को हटाने के बाद यहाँ पर और एक पैकेट देखने को मिलता है। तो दोस्तों, कीबोर्ड का जो फर्स्ट लुक है यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी प्रीमियम लुकिंग प्रोवाइड करता है। डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो डिवाइस का भी स्मॉल एंड स्लिम डिज़ाइन के साथ आता है और ये सिर्फ 220 ग्राम्स का है। काफ़ी लाइट वेट भी है, इसे आप इजीली कैरी कर सकते हो। कीबोर्ड का बैक साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिज़ाइन कैसा है। यहाँ पर जो लेग्स होता है नहीं दिया गया है और इसका बिल्ड क्वालिटी भी बढ़िया है। यहाँ पर हाई क्वालिटी प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। प्राइस रेंज के हिसाब से लिटरली दोस्तों इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा मुझे लगा। और यहाँ पर बैटरी सेल दिया गया है। इस डिवाइस को चलाने के लिए 2 टीपीले बैटरी लगता है और बैटरी सेल के पास एक यूएसबी रिसीवर दिया गया है। रिसीवर को आप देख सकते हो सिल्वर प्लेटेड है, अच्छा क्वालिटी का है। डिवाइस का वायरलेस कनेक्टिविटी भी काफ़ी स्टेबल है। यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज का टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है और कीबोर्ड का वायरलेस रेंज भी काफ़ी बढ़िया है, 30 फीट तक। और कीबोर्ड के साथ बैटरी नहीं मिलता है, बैटरी आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। मैं 2 टीपीलेस बैटरी लेकर आया हूँ, इसे मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ। इस तरह से आपको यहाँ पर बैटरी को लगा लेना है। इसका कीज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो कीज़ है काफ़ी हद तक लैपटॉप की तरह है। ये एक चिकलेट कीबोर्ड है। इसी के साथ कीज़ का क्वालिटी भी बढ़िया है, इसे आप क्लीन करने के लिए इजीली रिमूव कर सकते हो। यहाँ पर 78 स्लिम्स फ्लेक्स कीज़ दिया गया है एंड 12 शॉर्टकट्स मिलता है। और कीबोर्ड के राइट साइड के टॉप साइड में एलईडी इंडिकेटर भी है और कीबोर्ड का साइज काफ़ी स्मॉल है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसके साथ जो नंबर पैड होता है वह नहीं दिया गया है, लेकिन दोस्तों कीबोर्ड के ऊपर साइड पे सिंबल के साथ नंबर बटन्स मिलता है और कीज़ का साइज भी ठीक ठाक है, स्मॉल नहीं है। टाइपिंग करते वक्त इस पर कोई दिक्कत नहीं आएगा, आप काफ़ी अच्छे से टाइपिंग कर पाओगे। एंड यहाँ पर पेस की के ऊपर मैटलिक का ब्रांडिंग देखने को मिलता है। अब दोस्तों, कीबोर्ड का मैं टाइपिंग साउंड सुना देता हूँ। पहले मैं कीबोर्ड को अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेता हूँ। कीबोर्ड लैपटॉप के साथ कनेक्ट होते ही इसका जो एलईडी इंडिकेटर है ये ऑन हो जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। एंड इसका कनेक्टिविटी भी काफ़ी फास्ट है, रिसीवर इनपुट करते ही ये स्टार्ट हो जाता है। एंड इस पर आप टाइपिंग भी काफ़ी अच्छे से कर पाओगे। इसका जो टाइपिंग साउंड है यहाँ पर आप सुन सकते हो।
सो कीबोर्ड का साउंड काफ़ी लाउड नहीं है, ठीक ठाक है और इसका की गैप्स भी अच्छे से मेंटेन किया गया है, सो आप ठीक टाइपिंग कर पाओगे। सो प्राइस रेंज के हिसाब से कीबोर्ड काफ़ी बढ़िया है एंड ये विंडोज़ एक्सपी, विंडोज़ 7, विंडोज़ 8, 10 एंड विंडोज़ विस्टा, मैक ओएस, एंड्रॉयड सभी के साथ काफ़ी कंपेटेबल भी है। सो मेरे हिसाब से 649 रुपीज़ में ये काफ़ी अच्छा वायरलेस कीबोर्ड है। यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा दिया गया है एंड सारे कीज़ मिलते हैं और यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का कनेक्टिविटी मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है एंड कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। इसे आप 30 फीट से यूज़ कर सकते हो, इसे इजीली कैरी भी कर सकते हो, काफ़ी लाइट वेट डिवाइस है। सो आप अगर अपने डिवाइस के लिए 700 के अंदर एक ब्रांडेड स्मॉल वायरलेस कीबोर्ड परचेस करने के सोच रहे हो तो इसे आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो एंड इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो दोस्तों, यह वीडियो बस इतना ही एंड ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।